हेलो गाइस, आज हम अनबॉक्सिंग करने जा रहे हैं फोटोनिक्स के वायरलेस चिकलेट कीबोर्ड की, जो फोल्डेबल है प्लस ब्लूटूथ के साथ आता है। ये 1 ईयर की वारंटी के साथ आता है। इसको अनबॉक्सिंग करते हैं, उसके बाद दिखाते हैं इसके साथ क्या क्या आता है। ये हमारी चार्जिंग केबल, हमारा मेन कीबोर्ड एंड ये वारंटी कार्ड, ये यूजर मैनुअल को स्टार्ट करते हैं। तो ये गाइस हमारा मेन कीबोर्ड फ्लिप हो जाता है, ऐसे देख सकते हैं आप। इधर ऑन ऑफ का स्विच है, कनेक्ट का बटन है, एलईडी इंडिकेटर जो कि चार्जिंग को शो करता है, प्लस ये कनेक्ट का शो करता है। ठीक है, इसके साथ दिखाते हैं। इधर की साइड है, इधर हमें गाइस डबल स्पेस मिलते हैं, देख सकते हैं आप। गाइस इसको आप कनेक्ट करके देखते हैं। तो गाइस सर्च मारते हैं टेक वनर भाई को। तो आ चुके भाई टेक वनर भाई की वीडियो, देख सकते हैं गाइस। इधर उधर से इसकी वो पूरा यूआई कंट्रोल कर सकते हैं, देख सकते हैं।